चेक कर अमन मोए मोए बगा मोए बगा हाँ चेक कर मित्रा दी टॉर चेक कर मोए क्या बस छोड़ Yeah, come look at this. तो भाई लोग कैसे हैं आप यार? आज ही मैं ना थोड़ा सा तैयार वगैरह हो के ना ऐसे ये देख के ना मशके मार के मैं जा रहा हूँ तो से जिसका वेट कर रहा था ना मुस्किन भाई का वो आ चुका है। ये देखें परेडर श्रेडर काहे नहीं मामा आए बावण ने खान साहब बड़ी मैंने पहन अंकल लोग ए चाचू जी उस्ताद ही हैं मेरे। ए यार आज हाँ मैं ब्रेक नहीं यार आज क्यों वाला नहीं करा जाती तो हुण मैंने पहन सा तो से कहीं वन के तो और लिख लेने हैं। दस ना हो ठीक चल अल मदीना पेट्रोलियम सर्विस वीआईपी पेट्रोल पंप मार का इन्हें पेट्रोल यार खुले तू ही था क्या करना खुले जो क्या A few inches later. बीमार है लू जमालू पानी सारी पैदा किया कौन इधर हाथ ये फरारी है ये मेरे कज़ाक ये नर्सरी फार्म कमाल है इतना नर्सा होने
अल्लाह हामी धमामी शमामी ना अल्लाह अकबर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मेरा बछड़ा हौले से झामस ध्यान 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 ओ है ये तो ताले में भी वाले ताला बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मेरा चंद्र मेरा इब्राहिम मेरा चिकना चंबेला मेरा बब्बू अब्बा हौले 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 पाकिस्तान इंतहाई तरक्की याफ्ता मुल्क है इन इंग्लिश भी नहीं बन सकती जरा है कहना तरक्की याफ्ता अल्लाह ओ तेरी भैंस की टांग Welcome to Tongsa Sharif. Huh? City of Chuan. Chuan. Johnny Tongsa Jilong. Bhai, तुम्हारा हर कितना क्या? Johnny Tongsa Jilong. Johnny क्यों मसला है? Johnny बंद करो Johnny. जाने मन मेरी सिवे कुछ खड़ी हवा से कुछ खड़ी यहाँ पे व्लॉग बनाने का मज़ा ही नहीं आ रहा यार यार तो जैसे साले आने वाले तो फटी ना दे से ठीक है जितना दे है ना सेमेस्टर फीस sheikh Mana dah salah. देखो तौबा में अल्लाह बयानी क्रेजी जैसा दिख रहे शुक्र मैंने पैसे घर इतना बनाए बैठे हैं ये केड़ी जाए जूस पी लेना पाए चेक कर अमान मोए मोए मैं बगा मोए मोए हमें
ओए बगा हाँ चेक कर मित्रा दी टॉर चेक कर मुए मुए ये क्या बस छोड़ छोड़ कश्य नहीं ज़्यादा जूस पी यार तू जूस हाँ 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 ये पैसे नहीं देना हाँ मैं पैसे से ले लूँगा पीना देखो पला पीना देखो मित्राना चेक कर मित्रानी जुत्ती चेक कर मित्राना जोड़ा चेक कर मित्राना मोबाइल चेक कर मित्रांना कौन है पेट्रोल पंप है यही ना देखी इधर जाके नमाज अदा करने लगे यार पहुँच गया आज के ब्लॉग के लिए पर एंड करके लाइक और सब्सक्राइब करके पहले